Hello everyone, welcome to Sunya IAS and welcome to this lecture. In this lecture, we are going to talk about revolutionary nationalism. Now, this is a topic which people run away from because there is a lot to remember. And I will not give you any false hopes. There is indeed a lot to remember because the binding thread and the conceptual thread is only that there were revolutionary activities in two phases because the moderates and the extremists both were not able to achieve the goals of these young people who wanted to push the British out. But we need to remember a lot of things, but we'll do it through practice. Okay? We'll do it through questions, we'll do it through practice, and then we'll keep it in our mind. So, revolutionary nationalism ke bare mein ye janna that there were two phases of revolutionary nationalism. Okay? One started post Swadeshi movement. Fine. Now, post Swadeshi movement, in fact, with respect to Swadeshi movement, also there was a particular time, there was a particular moment, which was Surat split. Surat split. Now, Surat split happened in 1907 and it led to the split in Indian National Congress, and the extremists went away from the Indian National Congress, and Indian National Congress came to be dominated by the moderates. This was the time when, first of all, extremists were not finding any way to express, their hatred towards the British. So they started certain revolutionary activities, and some other youngsters who were having nationalist sentiments were also not satisfied with the Indian National Congress, and that's why they started their individual activities. So this is phase one. Then there is, so this is post 1905 or post 1907. Then there is phase two, which has started post non-cooperation movement. Fine, non-cooperation movement ended in 1922 with the Chauri Chaura incident. And that is after that, the revolutionary activities part two started. The feature of revolutionary activities phase one was that they were more of individual actions. Fine, they were more of individual actions and spectacular actions to grab the attention of the masses and to scare the British, to make the British believe that India is not safe for them anymore. Fine, so that was phase one. Phase two was more organized. It was more on an institutional level. So, a lot of institutions were created. Hindustan Republican Organization Association was created. It got converted into HSRA, Hindustan Socialist Republican Association, right? So, this is the broad framework, and this is the only conceptual part. Theek hai? We are done with the conceptual part. Isme ab hum questions ki taraf chalte hain. Question number one. Consider the following. How many of the above mentioned statements are characteristics of political associations before the emergence of Indian National Congress? Disintegration of the organization, mass support base, personal unity, and British repression. How many of these reasons are there because of which various organizations emerged? So before Indian National Congress also, various organizations emerged, right? What was the reason behind it? So there was an overall disintegration of the movements that were happening post 1857 and before the creation of Indian National Congress. So this was there. Now, mass support base. There was no mass support base when Indian National Congress was formed. In fact, Indian National Congress was said to be an organization of the elites, right? And before that also, let's say East India Association, let's say any of these associations that were created, they were created by the educated middle class and upper middle class, and masses were never a part of it. So mass support base was not there. Then personal unity. Even personal unity ka koi aspect as such nahi tha. The thing that brought them together was British repression. Fine. So British were coming out with a lot of acts and a lot of laws that were very repressive. And that actually led to the people creating certain organizations. And then this was the time when Dada Bhai Nauroji and people, around him
emerged. So here only two is the correct answer. This is not revolutionary nationalism. This is before that. There were some political organizations that were before the Indian National Congress as well. So उसके बारे में, because वहीं से शुरू हुआ ये revolutionary nationalism. Fine. First it had a moderate character. Eventually, after the Surat split, it took an extremist character. But there were some isolated instances that were happening, like बाल गंगाधर तिलक के अंडर, वो हम पढ़ेंगे सब, ठीक है? तो यहाँ पे only two. Next पे आ जाते हैं. Consider the following statements. बंग भाषा प्रकाशन सभा was established before the जमींदारी association. The aim of Bombay association was to provide proposals to the government about discriminatory government rules and to provide the administration with a memorandum to correct the different faults. And Indian Association of Calcutta was founded by M. V. Raghavachari, Surendranath Banerjee and Anand Mohan Bose. How many of the given statements are correct? Now is the time when learning starts. So, Bang Bhasha Prakashan Sabha, it was one of the earliest pre-Congress institutions that was created, pre-Congress, and it was in 1836. So, you see, it was even before the revolt of 1857. And Bang Bhasha means the Bangla language, right? So, Bengali language. So, Bang Bhasha Prakashan Sabha, it was created by the associates of Raja Ram Mohan Roy, not by Raja Ram Mohan Roy. Okay, this was associated, this was created by the associates of Raja Ram Mohan Roy, who himself was the father of Indian Renaissance. Then, after this, 2 years after this, there was another institution that was created, that was Zamindari Association, which was also called Landholders Association. Now, this was created by Dwarka Nath Tagore. This was in 1838 and this was created by Dwarka Nath Tagore. ठीक है? ये क्यों था? नाम से आप पता करो कि this was to ensure the interests of the zamindars. This was not to have any broader social character or the improvement of the life of peasants. This was to improve the conditions of the zamindars. ठीक है? तो बंग भाषा प्रकाशन सभा पहले बनी थी and then the Zamindari Association was created. So here one is absolutely correct. Then come to the second one. The aim of the Bombay Association was to provide proposals for to the government for discriminatory government rules to provide the administration with memorandum. This is absolutely correct. इस समय पर जो organizations बन रही थी, they were basically catering to a certain class only, not to the masses. That's why in the first question we read कि masses का involvement as such नहीं होता था, ठीक है? And Indian Association was actually created by Surendranath Banerjee and Anand Mohan Bose. But M.V. Raghavacharya was not a part of it. ठीक है? तो ये इतना difficult इसीलिए बनाया है कि first of all UPSC is giving this kind of questions and second is so that it sticks to your mind that M.V. Raghavachari was not a part of Indian Association of Calcutta. Now Indian Association of Calcutta के बारे में थोड़ा सा जानो. इससे पहले एक organization थी जिसका नाम था इंडियन लीग. ये इंपॉर्टेंट है एंड इसका साल आपको बहुत इजीली याद हो जाएगा. यू विल बी एबल टू रिमेंबर द ईयर वेरी इजीली बिकॉज द ईयर वॉज 1875. व्हाई एम आई सेइंग कि इजीली याद हो जाएगा? बिकॉज टू वेरी इंपॉर्टेंट बॉडीज केम टू बी स्टार्टेड. वन वॉज आर्य समाज, स्वामी दयानंद सरस्वती, सत्यार्थ प्रकाश, रिमेंबर. एंड वन वॉज द मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज. ठीक है, तो ये मैंने आपको पहले ही बताया, बोथ हैपेंड इन द सेम ईयर एंड इन द वेरी सेम ईयर इंडियन लीग वॉज स्टार्टेड एंड बाय हुम इट वॉज स्टार्टेड. सिसीर कुमार घोष. सी ऑल ऑफ इट इज हैपनिंग इन द बंगाल एरिया. घोष इज अ बंगाली सरनेम. व्हाई एम आई टेलिंग यू अबाउट दिस इंडियन लीग? बिकॉज आफ्टर दिस इंडियन लीग वॉज रिप्लेस्ड बाय द इंडियन एसोसिएशन ऑफ कैलकटा
विच वॉज ऑल्सो नोन एज द इंडियन नेशनल एसोसिएशन. इंडियन नेशनल एसोसिएशन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, करा रही हूं, इनको याद रख लेना, ठीक है? अगर उसके बाद चीजें याद नहीं भी रखनी है इसके अलावा जो स्पेक्ट्रम में है, इट इज फाइन, बट जो यहां करा रही हूं वो याद रखना. इंडियन नेशनल एसोसिएशन वॉज क्रिएटेड द वेरी नेक्स्ट ईयर इन 1876. सो दीज आर प्री कर्सर्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस. सो फर्स्ट इज करेक्ट, सेकेंड इज करेक्ट, थर्ड इज रॉन्ग बिकॉज एम वी राघवाचार्य इज नॉट एसोसिएटेड विद द इंडियन एसोसिएशन ऑफ कैलकटा, विच इज ऑल्सो कॉल्ड द इंडियन नेशनल एसोसिएशन. सो ओनली टू इज द करेक्ट आंसर हियर. ठीक है, क्लियर हो गई बात? एवरी क्वेश्चन विल हैव मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, कंसिडर द फॉलोइंग. How many of the above mentioned statements are correct regarding moderates' role in the Indian national movement? Moderate supported modest political reform. Indianizing the civil service was one of the aims of the moderates, and they demanded full freedom. So you know the moderates versus extremists. उसको मैं समझाऊंगी नहीं, बहुत basic चीज है वो. So you know that they had moderate political reforms, and their technique was prayer, petition, and protest. If needed, only then go for protest. ठीक है, तो first बिल्कुल सही है. Second is also correct. They wanted to Indianize the civil services. This was one of the their primary agenda. And they never demanded full freedom. All they demanded was that they want to have a dominion self-governing status. Dominion भी नहीं था. Actually, it was self-governing. कि हम डोमेस्टिक चीजें बस अपनी हैंडल कर लें, एक्सटर्नली वी विल बी अ पार्ट ऑफ द ब्रिटिश एम्पायर. ठीक है, सो थर्ड इज एब्सोल्युटली रॉन्ग, ओनली टू इज द करेक्ट आंसर. स्वराज की जो डिमांड थी वो काफी लेट आई है. इट केम आफ्टर द द पार्टीशन ऑफ बंगाल इन 1905. क्लियर हो गई बात? चलो नेक्स्ट पे चलते हैं. Consider the following leaders. How many of the above mentioned leaders were associated with the moderates group? Firoz Shah Mehta, Deen Shah Vacha, Vomesh Banerjee and Anand Mohan Bose. इनमें से कौन कौन से moderate leader थे? तो extremist leader के नाम आप बहुत easily पहचान जाएंगे, लाल बाल पाल और अरबिंदो घोष, and certain Moses सचिन सान्याल हो गए, है ना, राज बिहारी बोस हो गए, ये सब एक्सट्रीमिस्ट थे. जो बाकी हैं दे वर मॉडरेट. सो फिरोज शाह मेहता, दीन शाह वाचा, वोमेश बैनर्जी, आनंद मोहन बोस. एंड आई ऑल्सो वॉन्ट यू टू सी कि इन लोगों ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशंस किस किस साल में हेड किए हैं. देर इज अ टेबल एट द एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम बुक इन विच इट इज रिटन दैट विच सेशंस हैपेंड व्हेन एंड हु वाज हेडिंग विच सेशन. तो वो आप टेबल जरूर बार बार देखें. एंड हु वर द अदर मॉडरेट्स? देयर वाज दादा भाई नौरोजी, देयर वाज सुरेंद्रनाथ बैनर्जी, देयर वाज एम जी रानाडे. रिमेंबर एम जी रानाडे हु वाज द गुरु ऑफ गोपाल कृष्ण गोखले जी, एंड गोपाल कृष्ण गोखले जी वाज द गुरु ऑफ मोहनदास करमचंद गांधी जी. ठीक है ना, तो ये आपको याद रखना है. देन दीनशा वाचा, वोमेश बैनर्जी, आनंद मोहन बोस, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट पीपल. चारों के चारों ही मॉडरेट लीडर्स थे. दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस आर आस्क्ड. डोंट थिंक. एक क्वेश्चन आया था जिसमें तीन लोगों का नाम दिया हुआ था, एंड द क्वेश्चन दैट वाज आस्क्ड वाज हु अमंग द फॉलोइंग आर एसोसिएटेड विद द गदर मूवमेंट. ठीक है, एंड दिस क्वेश्चन वॉज इन 2022. सो ऐसा नहीं है कि तीन चार नाम देख के आपको पूछ नहीं सकते हैं, बिल्कुल पूछ सकते हैं. Consider the following. Which of the following reforms were associated with Curzon? Universities Commission, established Imperial Cadet Corps, and Agricultural Research Institute was created in Pusa. So Pusa Agricultural Institute, जो आज भी exist करता है. No matter how bad or evil this person was, this Curzon, a lot of good administrative and legislative activities have been done under his Raj. For example, Universities Commission was appointed in 1902. If you remember, Rayleigh Commission was appointed. So that is correct.
Then establishment of Indian of Imperial Cadet Corps. This also happened. And ICAR, it was also created at Pusa. Indian Universities Act, which was actually passed to suppress the revolutionary thoughts happening in the universities. But nevertheless, it happened. The Archaeological Act, the act related to archaeology that's still valid, it also happened under Curzon only. So all three here are correct. And the last chapter that we'll do, the second last chapter that we'll do will be the viceroys and what happened under various viceroys. So this is very important that you know. Okay, next page. Consider the following pairs: events and the leader associated. Bara Dakaiti to raise the funds for revolutionary activities killed AMT Jackson, collector of Nasik, and Manik Tola bomb case, Ras Bihari Bose and Sachin Sanyal. How many of the above statements are correct? Now we start with revolutionary activities phase one. बारह डकैती बेसिकली क्या था, मैंने आपको बताया कि इंडिविजुअल हीरोइक एक्ट करने की कोशिश करते थे लोग. सो डकैती करते थे बिकॉज द लॉजिक वॉज दैट द मनी दैट द ब्रिटिश हैव अर्नड इट्स ऑल द मनी ऑफ द पीपल. सो डकैती करके लोगों का भला करने में कोई बुराई नहीं है, यू नो. सो दैट वॉज द लॉजिक. सो बारह डकैती वॉज क्रिएटेड वॉज इम्प्लीमेंटेड वॉज इट एक्चुअली वॉज डन बाय पुलिन दास ओनली. तो बारह डकैती वन ऑफ द फर्स्ट रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज, तो ये इंपॉर्टेंट है. नाउ एएमटी जैक्सन हु वाज द कलेक्टर ऑफ नासिक, ही वाज एक्चुअली किल्ड, बट ही वाज किल्ड बाय नॉट बाय बसंत कुमार बिस्वास, ही वाज किल्ड बाय आनंत लक्ष्मण कन्हेरे. इंपॉर्टेंट नाम है, आनंत लक्ष्मण कन्हेरे, ठीक है. ही वॉज अ पार्ट ऑफ अभिनव भारत सोसाइटी. अभिनव भारत सोसाइटी से कई सवाल आए हैं इन योर यूपीएससी एग्जामिनेशन, दैट इज वाई वी हैव हैड सच अ डिटेल्ड क्वेश्चन ओवर हियर कि एएमटी जैक्सन कलेक्टर ऑफ नासिक को किसने मारा, आनंद लक्ष्मण कन्हेरे हु वॉज एसोसिएटेड विद द अभिनव भारत सोसाइटी. सो सेकेंड इज इनकरेक्ट, फर्स्ट इज करेक्ट. मानिक तोला बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी, मानिक तोला बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी वॉज एक्चुअली डन बाय द घोष ब्रदर्स. इट वॉज डन बाय द घोष ब्रदर्स. राज बिहारी बोस एंड सचिन सान्याल आर एसोसिएटेड विद टू एस्पेक्ट, वन इज द गदर मूवमेंट, वन इज द जिमरमैन प्लान. तो यहाँ पे वैलिड नहीं है. घोष ब्रदर्स में कौन आता है, बरिंद्र कुमार घोष, जिनका नाम अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा, बरिंद्र कुमार घोष एंड औरोबिंदो घोष, द एक्सट्रीमिस्ट. सो औरोबिंदो घोष, दीज टू. सो बेसिकली द नेम फॉर मनिक तोला बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी इज ऑल्सो कॉल्ड द अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस, ठीक है, अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस. एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी रेवोल्यूशनरी केस इनफैक्ट. सो वॉट एक्चुअली हैपेंड इन दिस अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस स्लैश मानिकतुला केस स्लैश किंग्सफोर्ड केस, दैट देर वॉज अ कॉन्स्पिरेसी टू किल दिस पर्टिकुलर जज किंग्सफोर्ड बिकॉज ही वॉज वेरी इंपीरियलिस्टिक, ही वॉज वेरी मच एंटी इंडियन एंड ही हैड अ वेरी क्लियर हेट्रेड, जस्ट लाइक यू नो कर्सन, ही हैड अ वेरी क्लियर हेट्रेड फॉर इंडियंस एंड ही वॉज रिनाउंड फॉर गिविंग वेरी हार्श पनिशमेंट टू इंडियंस. सो किंग्सफोर्ड को असैसिनेट करना था एंड देर आर टू मोर नेम्स दैट आर एसोसिएटेड विद दिस पर्टिकुलर इवेंट जो याद रखने हैं. वन इज खुदीराम बोस, खुदीराम बोस ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है. खुदीराम बोस के साथ प्रफुल्ला चकी, प्रफुल्ला चकी ये दोनों लोग थे एंड दे वर यंगस्टर्स. खुदीराम वॉज 18 ईयर्स ओल्ड, प्रफुल्ला चकी वॉज 19 ईयर्स ओल्ड. दे वर गिवन द चार्ज ऑफ एक्चुअली मर्डरिंग दिस किंग्स फोर्ड बट दैट कुड नॉट हैपन एंड दिस एंटायर कॉन्स्पिरेसी वॉज फॉइल्ड. बट मनिक तोला बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्स्पिरेसी. राज बिहारी बोस एंड सचिन सान्याल वर नॉट एसोसिएटेड विद इट. सो हियर ओनली वन इज द आंसर, ठीक है. राज बिहारी बोस पे रिसेंटली जो मैंने आपको बोला था ना, गदर पे सवाल आया था,
उसके आंसर में ओनली राजबिहारी बोस वॉज द करेक्ट आंसर. ठीक है चलो. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. हाउ मेनी ऑफ द अबव मेंशन्ड स्टेटमेंट्स आर नॉट द रीजन फॉर द इमर्जेंस ऑफ मिलिटेंट एंड रेवोल्यूशनरी नेशनलिज्म. फेलियर ऑफ द इंडियन काउंसिल एक्ट 1892, अरेस्ट एंड डिपोर्टेशन ऑफ द नाटू ब्रदर्स इन 1897, इवन विदाउट पब्लिसाइजिंग द एलिगेशंस अगेंस्ट देम ड्यू टू ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, कर्सन्स एंटी कांग्रेस स्टैंड्स. इनमें से कौन से रीजंस नहीं थे बिकॉज ऑफ द इमर्जेंस, बिकॉज ऑफ विच द इमर्जेंस ऑफ दिस रेवोल्यूशनरी एंड मिलिटेंट नेशनलिज्म वाज सीन. तीनों ही रीजंस थे एक्चुअली. ठीक है, इंडियन काउंसिल एक्ट में कुछ खास पावर्स नहीं दी गई थी. देवर नो मेजर पावर्स गिवन टू इंडियंस. दे कुड फॉर एग्जाम्पल दे कुड जस्ट डिस्कस द बजट. दे कुड नॉट पास एनी मोशन टू द बजट. दे कुड नॉट डू एनीथिंग रिगार्डिंग द बजट. सो फर्स्ट इज करेक्ट. नाटू ब्रदर्स वर अरेस्टेड एंड डिपोर्टेड इवन विदाउट पब्लिसाइजिंग एलिगेशन. येस. एंड कर्सन हैड अ वेरी क्लियर एंटी कांग्रेस स्टैंड एंड ही वॉज ऑल्सो द पर्सन हु ऑफकोर्स इम्प्लीमेंटेड द पार्टीशन ऑफ बंगाल. सो हियर डी इज द करेक्ट आंसर. तीनों ही रीजन है और इसीलिए इस आंसर के लिए तीनों ही गलत है बिकॉज दे आर आस्किंग नॉट द रीजन. फाइन चलो नेक्स्ट. दीज आर द कंसेप्चुअल स्लैश यू नो फैक्चुअल क्वेश्चन. अभी जैसे ये है, ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है. कंसिडर द फॉलोइंग. हाउ मेनी ऑफ द अबव मेंशन्ड स्टेटमेंट्स वर द रीजन फॉर डिक्लाइन ऑफ द रेवोल्यूशनरी मूवमेंट इन इंडिया. लैक ऑफ मास सपोर्ट, रीथिंकिंग ऑफ मीन्स, न्यू आइडियोलॉजीज एंड इनएबिलिटी टू अटेन द गोल ऑफ इंडिपेंडेंस. सो किस वजह से डाउन आ गई थी ये सारी मूवमेंट्स आफ्टर 1910. बेसिकली देर वॉज लैक ऑफ मास सपोर्ट डेफिनेटली बिकॉज दे दीज वर इंडिविजुअल हीरोइक एक्शंस एंड दे डिड नॉट इवन अटेम्प्ट टू ब्रिंग अ लॉट ऑफ मासेस इनटू देयर एक्शंस. दैट्स व्हाई देर वॉज लैक ऑफ मास सपोर्ट. देन रीथिंकिंग ऑफ मीन्स ऑल्सो. इट वॉज बींग सीन दैट वेन इंडिविजुअल हीरोइक एक्टिविटीज आर हैपनिंग दे आर बींग कॉट वेरी इजिली एंड इट्स वेरी इजी टू रिप्रेस देम. सो दैट ऑल्सो. देन न्यू आइडियोलॉजी इज ऑल्सो इमर्ज्ड एंड इनएबिलिटी टू अटेन गोल ऑफ इंडिपेंडेंस. स्वराज कुड नॉट बी अटेन्ड एंड दैट वॉज वॉट रिड्यूस द स्पिरिट. इन फैक्ट ऑल दीज वर लेसन्स दैट महात्मा गांधी लर्नड वेरी नाइसली. ही लर्नड दैट द स्पिरिट ऑफ द पीपल, द एनर्जीज ऑफ द पीपल will continue for a short period of time. You cannot expect the people to be rebellious forever. Hai na? To revolutionary movements down isiliye hi aayi because there was this expectation to be rebellious forever and that is not possible. Be it phase 1, be it phase 2. Dono samay par ye charo hi options sahi baithte hain. To all four are correct. Theek hai? Then British also started with their carrot and stick policy wherein ek act ye log implement kar dete the time time pe which would just pacify the people a little, right? So lot of factors actually combined to reduce the impact of these kind of movements. Next, consider the following leaders: Ajit Singh, Pramitha Mitter and Swami Shraddhanand. How many of the above mentioned leaders were involved in revolutionary terrorism in Punjab? So if you see, there were three basic centers of revolutionary nationalism, hai na, jo us samay ke India mein the. Ye maine thoda sahi nahi banaya because Kashmir isme kat gaya hai. Please do not react on this kyunki it's just a map that I am creating, but main still thoda sahi bana deti hu. Us time to Pakistan bhi apna tha, kuch aisa tha hi nahi. Kashmir wagera ka kuch scenario hi nahi tha. ठीक है चलो. तो बेसिकली वन रीजन वॉज पंजाब, वन रीजन वॉज बंगाल, वन रीजन वॉज बॉम्बे. ठीक है, तो यहां पे पंजाब से अजीत सिंह आते हैं. अजीत सिंह, वेरी क्लियर. अजीत सिंह वॉज द अंकल ऑफ भगत सिंह. ठीक है, ही वॉज द अंकल ऑफ भगत सिंह एंड अ वेरी रेवोल्यूशनरी मैन. इनफैक्ट ही वॉज वन ऑफ द इंस्पिरेशंस because of whom Bhagat Singh entered into this entire revolutionary movement. Pramotha Mitter and Swami Shraddhanand, they were from Calcutta. They were not, and Mitter se aapko pata chali gaya hoga
कि नॉट कैन नॉट बी फ्रॉम पंजाब. सो हियर ओनली वन. नाउ अजीत सिंह इज फेमस फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन एंड अ पब्लिकेशन. अंजुमानी वतन, अंजुमानी वतन करके इनकी ऑर्गेनाइजेशन थी, एक बार चेक कर लेना एग्जैक्ट नाम. अंजुमानी मोहसिबानी वतन करके इनकी ऑर्गेनाइजेशन थी एंड देयर वाज अ पब्लिकेशन आल्सो दैट ही रिलीज्ड. वो आपको स्पेक्ट्रम में मिल जाएगी. तो एक बार जस्ट गो थ्रू दिस एंटायर चैप्टर. बार बार मैं आपको बोल रही हूँ कि जो भी यहाँ पर लोग हमें दिख रहे हैं, दे हैव बीन आस्क्ड इन पीवाईक्यूज और दे आर रिलेटेड टू द थिंग्स दैट हैव बीन आस्क्ड इन पीवाईक्यूज एंड पीवाईक्यूज आर द ओनली डायरेक्शन दैट वी कैन हैव व्हेन इट कम्स टू यूपीएससी. ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. मॉडरेट्स फोकस्ड ऑन गेनिंग पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन विद इन ब्रिटिश सिस्टम व्हाइल एक्सट्रीमिस्ट रिजेक्टेड एनी फॉर्म ऑफ कोऑपरेशन विद द कॉलोनियल गवर्नमेंट. मॉडरेट सोशल बेस वॉज एजुकेटेड मिडिल एंड लोअर क्लास, लोअर मिडिल क्लास, व्हाइल एक्सट्रीमिस्ट सोशल बेस वॉज जमींदार्स एंड अपर मिडिल क्लास. एंड मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट बोथ बिलीव दैट द मूवमेंट शुड नॉट बी लिमिटेड टू मिडिल क्लास इंटेलिजेंसिया एंड मार्क्सिस्ट शुड बी इन्वॉल्व एज मच एज पॉसिबल. हाउ मेनी ऑफ द अबव मेंशन स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट. सो मॉडरेट्स वर्सेज एक्सट्रीमिस्ट, डेफिनेटली मॉडरेट्स वॉन्टेड टू एंटर द पोलिटिकल ऑर्गेनाइज पोलिटिकल एसोसिएशन एंड टू इम्प्रूव द कंडीशन ऑफ इंडियंस एंड मेक देम बी रिप्रेजेंटेड मोर इन द काउंसिल्स. सो फर्स्ट इज करेक्ट. बट मॉडरेट सोशल बेस वॉज नॉट लोअर मिडिल क्लास एट ऑल. दे डिड नॉट मेक एनी एफर्ट टू इंक्लूड द लोअर मिडिल क्लास. सो दिस इज इनकरेक्ट. एंड एक्सट्रीमिस्ट सोशल बेस डिड नॉट मेक एनी एफर्ट टू इंक्लूड द अपर मिडिल क्लास एज सच, है ना. देयर बेस वॉज द मासेस. सो सेकेंड गलत हो गया. मॉडरेट्स बिलीव दैट दिस स्ट्रगल शुड बी लिमिटेड टू द मिडिल क्लास इंटेलिजेंसिया बट एक्सट्रीमिस्ट स्ट्रांगली बिलीव दैट द मूवमेंट शुड नॉट बी लिमिटेड, इट शुड इंक्लूड द मासेस ऑल्सो. सो थर्ड भी गलत हो गया, ओनली वन इज करेक्ट. दिस इज ऑल्सो अ कंसेप्चुअल क्वेश्चन. ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं. कंसिडर द फॉलोइंग. हाउ मेनी ऑफ द अबव मेंशन्ड आर द कॉन्ट्रीब्यूशंस ऑफ एक्सट्रीमिस्ट इन द इंडियन नेशनल मूवमेंट. एनकरेज्ड कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस, सेटिंग रिलीफ फंड फॉर फैमाइंस एंड डिमांड ऑफ स्वराज. तो इसमें से क्या क्या एक्सट्रीमिस्ट का कॉन्ट्रीब्यूशन था. एक्सट्रीमिस्ट gave that power to the masses and made them believe in themselves that the masses were also capable of ruling themselves. So they encouraged cooperative organizations. They were very active in the rural areas. They did set up relief funds also. And they also kept on making demand for Swaraj. In fact, the moderates were not very comfortable with extremists going on very, very openly for Swaraj, but they supported them nevertheless. ठीक है, तो यहाँ पे all three are correct. The goal was that there should be a common face that the Indian National Congress shows to the British, and that is why moderates extremists बाद में मिल भी गए थे लखनऊ सेशन में 1916 में, right? चलो next पे चलते हैं. Consider the following. वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय स्टार्टेड इंडिया हाउस इन लंदन. श्यामजी कृष्ण वर्मा असैसिनेटेड इंडिया ऑफिस ब्यूरोक्रेट कर्सन वाइली. अजीत सिंह ब्रॉट आउट मैगजीन कॉल्ड वंदे मातरम इन पेरिस. मैडम बीकाजी कामा एट द सोशलिस्ट कांग्रेस हेल्ड एट स्टटगार्ट इन 1907 अनफर्ल्ड द फर्स्ट वर्जन ऑफ द इंडियन नेशनल फ्लैग. How many of the above mentioned statements regarding revolutionary activities outside India is or are correct? तो इंडिया के बाहर कुछ ही रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज चल रही थी और उनके बारे में यहाँ पे डिटेल लिख दिया है. सो फर्स्ट वन, दिस इंडिया हाउस इन लंडन, दिस वॉज नॉट एस्टैब्लिश बाय वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय जी. दिस वॉज एस्टैब्लिश बाय श्याम जी कृष्ण वर्मा. श्याम जी कृष्ण वर्मा, ठीक है, ये इन्होंने एस्टैब्लिश किया था
एंड बेसिकली इट वॉज अ होम फॉर इंडियन स्टूडेंट्स अब्रॉड एंड इवेंचुअली इट बिकेम अ सेंटर फॉर रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज ऑल्सो. ठीक है, अब ये याद कैसा रहेगा? देयर वॉज अ मूवी रामजी लंडन वाले, राइट? आई डोंट नो इफ यू हैव हर्ड ऑफ दैट मूवी. इट वॉज देयर इन माई टाइम एंड इट वॉज नॉट वेरी फेमस ऑल्सो. आर माधवन वॉज देयर इन दैट मूवी. सो रामजी लंडन वाले से यू कैन रिमेम्बर श्याम जी लंडन वाले. ठीक है, ये याद रहेगा. श्याम जी कृष्ण वर्मा एस्टैब्लिश द इंडिया हाउस. देन श्याम जी कृष्ण वर्मा असैसिनेटेड इंडिया ऑफिस ब्यूरोक्रेट कर्सन वाइली. नो, दिस इज अ वेरी फेमस असैसिनेशन दैट हैपेंड. इट हैपेंड इन 1909. 1909 वाज आल्सो द ईयर व्हेन मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स वर इंप्लीमेंटेड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंडियन काउंसिल एक्ट 1909. बट दिस कर्सन वाइली वॉज असैसिनेटेड बाय मदन लाल ढींगरा. मदन लाल ढींगरा, ठीक है, मदन लाल ढींगरा. आपको याद रखना है नाम कर्सन वाइली एंड मदन लाल ढींगरा. कैसे याद रहेगा? कि मदन किल्ड कर्सन, मदन कर्सन, ठीक है, बट दिस इज नॉट लॉर्ड कर्सन, याद रखना. दिस इज नॉट वाइसरॉय कर्सन, दिस इज कर्सन वाइली. फाइन, सो दिस वॉज नॉट श्यामजी कृष्ण वर्मा. देन थर्ड, अजीत सिंह ब्रॉट आउट अ मैगजीन कॉल्ड बंदे मातरम इन पैरिस. बंदे मातरम वॉज पब्लिश्ड फ्रॉम पैरिस बट इट वॉज पब्लिश्ड बाय मैडम पीकाजी गामा. ठीक है, मैडम पीकाजी गामा, शी वॉज अ वेरी रिनाउंड रेवोल्यूशनरी, है ना, एंड मैडम पीकाजी गामा. सो द सेम पर्सन हियर विच इज रिटन, मैडम पीकाजी गामा एट द सोशलिस्ट कांग्रेस held at Stuttgart in 1907 unfurled the first version of the Indian national flag. This is absolutely true and this shows that what the condition of women was even at that point of time. Theek hai, she unfurled the first version of Indian national flag which basically had three stripes of red, of green, of saffron. Theek hai, and this red was ग्रीन और सैफरन तो हमें पता ही है, सैफरन वॉज फॉर हिंदुइज्म, ग्रीन फॉर मुस्लिम्स. दिस रेड, दिस वॉज फॉर कॉम्युनिस्ट. ठीक है, सो रिप्रेजेंटेटिव फ्लैग था एंड इट वॉज अनफर्ल्ड बाय मैडम बीकाजी कामा. सो फोर्थ इज करेक्ट. थर्ड वन, अजीत सिंह याद है, अंजुमानी मोहसिबानी वतन, राइट? सो देन श्यामजी कृष्ण वर्मा इंडिया हाउस, है ना, श्यामजी लंदन वाले, एंड दिस कर्सन वाइली को असैसिनेट किया मदनलाल ढींगरा ने. सो यहाँ पे कितने स्टेटमेंट सही हो गए? ओनली वन स्टेटमेंट इज करेक्ट. दीज आर एक्टिविटीज, रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज दैट हैपेंड आउट ऑफ इंडिया. ओके, चल नेक्स्ट पे आ जाते हैं. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. ग्लोबल एंटी कलोनियलिज्म, पैन इंडियनिज्म एंड सोशल जस्टिस वर सम ऑफ द गोल्स ऑफ द गदर मूवमेंट. कोमागाटा मारू इंसिडेंट एंड द आउटब्रेक ऑफ द सेकेंड वर्ल्ड वॉर encouraged the plans of Gadraites and pre-Gadar revolutionary leaders were Ramdas Puri, G.D. Kumar and Taraknath Das. How many of the given statements is or are correct? Gadar movement is so important that I cannot even begin to explain how important it is. It was an extremist movement centered in Punjab. Theek hai? And this Gadar as an association, it was actually established in 1913 in San Francisco. गदर से जिस तरीके से पॉसिबिलिटी है उस तरीके से सवाल आ चुका है. अबाउट वेन वॉज गदर एस्टैब्लिश्ड, वेयर वॉज इट एस्टैब्लिश्ड, वॉट वॉज द पर्पज, देन हु वर द लीडर्स. आई टोल्ड यू राजबिहारी बोस वॉज वन ऑफ द लीडर्स, सचिन सान्याल वॉज द लीडर. ठीक है, तो 1913 का ये टाइम लाइन था. एंड वाई डिड इट अकर? बिकॉज इट वॉज वेरी क्लियर दैट ब्रिटिश वर नॉट वेरी friendly towards their colonies. British did not have any good intentions towards their colonies. British just wanted to exploit them. So global anti-colonialism, pan-Indianism and social justice, tino hi reasons rahe ki gadar movement jo hai wo ubhar ke aaya. So first is correct. Komagata Maru incident. Komagata Maru incident was basically an incident wherein the ship full of Indians, about 340 Indians, was going from Singapore टू वैनकूवर. ठीक है, वैनकूवर कहाँ है? कैनेडा में. एंड दिस वॉज सेंट बैक बाय द कैनेडियन अथॉरिटीज
है ना, बिकॉज कनेडियन अथॉरिटीज वर सेड टू बी इन्फ्लुएंस्ड बाय द ब्रिटिश. ठीक है, तो कोमागाटो मारू इंसिडेंट गदर शुरू होने के बाद हुआ. इट वॉज इन 1914 और 15, आई एम नॉट रिकॉलिंग प्रॉपरली, बट कोमागाटो मारू इंसिडेंट डेफिनेटली इम्पैक्टेड. एंड द आउटब्रेक ऑफ सेकेंड वर्ल्ड वॉर कैसे इम्पैक्ट करेगा? सेकेंड वर्ल्ड वॉर वॉज इन 1939 टू 1944. इट वॉज द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 टू 1918. तो इसके इवेंट्स ने, जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, द गदर मेंबर्स सॉ हाउ ब्रिटिश जस्ट कीप ऑन टेकिंग एडवांटेज ऑफ इंडियन फोर्सेस, सेंडिंग देम टू फाइट इन फार ऑफ प्लेसेस, एंड देर वॉज नो स्पेशल ट्रीटमेंट ऑल्सो. देर वॉज नो, यू नो, देर वॉज नो आस्किंग दैट वेदर यू वॉन्ट टू फाइट. दे जस्ट टुक द इंडियंस. एंड देन दे ऑल्सो थॉट कि, एंड बिकॉज पंजाब से बहुत सारे लोग रिक्रूटेड थे इन द आर्म्ड फोर्सेज, तो वो एक फीलिंग आई. बट बिकॉज दिस इज नॉट सेकेंड वर्ल्ड वॉर, दिस वॉज फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सो सेकेंड गलत हो गया. एंड प्री गदर रेवोल्यूशनरी लीडर्स वर रामदास पुरी, जी डी कुमार एंड तारकनाथ दास. ये बिल्कुल सही बात है. और भी कुछ लीडर्स हैं जिनका नाम आपको पता होना चाहिए. रामदास, जी डी कुमार, तारकनाथ दास. एक और भी है, सोहन सिंह बखाना. सोहन सिंह बखाना, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है. और एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर है, ये आपको पता है, लाला हरदयाल. लाला हरदयाल, नॉट अजीत सिंह. ठीक है, अजीत सिंह वॉज नॉट डायरेक्टली अ पार्ट ऑफ दिस गदर मूवमेंट. ठीक है ना, लाला हरदयाल वॉज देयर. सो थर्ड स्टेटमेंट भी सही हो गया आपका, फर्स्ट एंड थर्ड सही हो गया, तो ओनली टू हियर आर करेक्ट. क्लियर हो गई बात, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं. कंसिडर द फॉलोइंग. लाला हरदयाल वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, अभिनाश चंद्र भट्टाचार्य एंड भूपेंद्र नाथ दत्ता क्रिएटेड द बर्लिन कमिटी फॉर इंडियन इंडिपेंडेंस. एंड द बर्लिन इंडियन कमिटी क्रिएटेड एन इंडो जर्मन टर्किश मिशन टू द इंडो इरानियन बॉर्डर टू इनकरेज द ट्राइब्स टू स्ट्राइक अगेंस्ट द ब्रिटिश इंटरेस्ट. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज और आर करेक्ट? सो उस टाइम पे ईरान वॉज अ बॉर्डरिंग कंट्री, आज की डेट में ईरान इज अ बॉर्डरिंग कंट्री ऑफ पाकिस्तान. सो बर्लिन कमिटी, बर्लिन कहाँ हुआ? जर्मनी में, राइट. दिस बर्लिन कमिटी फॉर इंडियन इंडिपेंडेंस, इट वॉज क्रिएटेड बाय इन 1915 एंड द मेंबर्स वर दीज ओनली, लाला हरदयाल, वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, अभिनाश चंद्र भट्टाचार्य, भूपेंद्र नाथ दत्ता. ठीक है, एंड दे वर बेसिकली प्लानिंग अ प्लान कॉल्ड द जिमरमैन प्लान. ध्यान से सुनना, इस पर बहुत इंपॉर्टेंट है, जिमरमैन प्लान. दिस जिमरमैन प्लान वॉज बेसिकली, क्योंकि जर्मनी वर्ल्ड वॉर वन में लड़ रहा था, तो जर्मनी के साथ टाई अप करके द जर्मन आर्म्स टू बी सेंट टू इंडिया. सो दिस वॉज द जिमरमैन प्लान. अनफॉर्चुनेटली कुड नॉट सक्सीड बिकॉज देर वॉज अ ट्रेटर इन साइड. But these names are important. Zimmerman plan is important. And Berlin Committee for Indian Independence is important. Year is important. And Berlin Indian Committee created an Indo-German Turkish mission to Indo-Iranian border. Yes. Fine. Because Germany and Turkey, they were fighting against Britain and Russia, who were fighting together, right? Axis and allied powers. So, basically, the Indian revolutionaries, they allied with the Axis powers and they tried to overthrow the British rule. ठीक है, ठीक बात हो गई. तो यहाँ पे सी, बोथ वन एंड टू इज आर करेक्ट इन दिस रिगार्ड. चलो नेक्स्ट पे चलते हैं. ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर वन, विच इंडिविजुअल एस्टैब्लिश द फर्स्ट प्रोविजनल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एट काबुल इन अफगानिस्तान इन 1915? राजा महेंद्र प्रताप, सुभाष चंद्र बोस, केशर सिंह एंड सोहन सिंह बखाना. सो सुभाष चंद्र बोस तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे एक्टिव नहीं थे. ही वॉज नॉट सच अ बिग पार्ट, ही वॉज अ वेरी स्मॉल यू नो यंगस्टर एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. तो यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस तो नहीं आएंगे. ही वॉज इन्वॉल्व इन अलाइंग विद द अपोजिंग पावर्स जापान एंड जर्मनी इन वर्ल्ड वॉर टू बट नॉट इन वर्ल्ड वॉर वन. ओके, सो दिस इज इनकरेक्ट. हियर द आंसर इज ए, राजा महेंद्र प्रताप.
Now, you would not have heard about this person a lot, but he actually played a very important role. What was the purpose? Basically, if you see any kind of opposition towards British, what was the purpose? That we want to send the British away and we want to form our own government, right? So, Raja Mahendra Pratap did this, and the year was 1915. He formed the first provisional government of India at Kabul, and his prime minister of that government, even this name is also important, it was Maulvi Barkatullah. Maulvi Barkatullah. So you can see Raja Mahendra Pratap is a Hindu, Maulvi Barkatullah is a Muslim. So there was Hindu-Muslim unity at that point of time, which was also playing out. And the important part was that initially Russia and Germany both recognized this government. Russia was fighting on the side of the UK. Even then it recognized the government initially. So it was a very big move at that point of time, and it's very sad that we don't know the name of Raja Mahendra Pratap ji, and we don't get to hear it a lot. Okay? He made the first provisional government of India at Kabul, and this name is supremely important. ठीक है चलो नेक्स्ट पे चलें. कंसिडर द फॉलोइंग लीडर्स लोकनाथ बोल गणेश घोष प्रीतिलता वादेदार एंड कल्पना दत्ता. हाउ मेनी ऑफ द अबव मेंशन लीडर्स वर एसोसिएटेड विद सूर्या सेन इन चित्तगोंग आर्मी रेड. नाउ वी हैव कम टू द सेकेंड फेज ऑफ द रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज. इन फैक्ट द क्वेश्चन आर अ लिटिल मिक्स ओनली. तो चित्तगोंग आर्मी रेड, चित्तगोंग वॉज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम इन बंगाल, टूडे इट इज इन बांग्लादेश. सो इट वॉज एन आर्मरी रेड इन द सेंस दैट इट वॉज अ रेड ऑर्गेनाइज बाय सूर्य सेन टू गेट होल्ड ऑफ मैक्सिमम पॉसिबल वेपन्स फ्रॉम द ब्रिटिश आर्मरी. ठीक है, बहुत ही मेजर ब्लो था टू द ब्रिटिश, एंड इफ इट वुड हैव बीन सक्सेसफुल तो बहुत ही बड़ा सक्सेस होता है इंडियंस के लिए. व्हेन डिड दिस हैपन? दिस हैपेंड इन ऑन 18th अप्रैल 1930 इज द ईयर. सो दिस इज बिफोर गांधी इरविन पैक्ट, दिस इज बिफोर द राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस, दिस इज बिफोर द हैंगिंग ऑफ भगत सिंह, राइट? बट दिस इज आफ्टर द बिगिनिंग ऑफ दिस सॉल्ट सत्याग्रह बाय गांधी. सो इट्स हैपनिंग पैरेलली. ठीक है, तो 18th अप्रैल 1930 को बंगाल प्रोविंस में ये चीज हुई, एंड इट वॉज लेड बाय सूर्य सेन. सो अब ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो रेवोल्यूशनरीज थे, हु वर दे इंस्पायर्ड फ्रॉम, बिकॉज अब यूपीएससी जो है इस तरीके के अब सवाल पूछ रहा है कि हु वर दे इंस्पायर्ड फ्रॉम. दे वर इंस्पायर्ड फ्रॉम 1916 में एक इंसिडेंट था, ईस्टर राइजिंग इन आयरलैंड. ईस्टर राइजिंग, ईस्टर इज अ फेस्टिवल ऑफ क्रिश्चियंस, तो ईस्टर राइजिंग हुई थी. क्या हुआ था एग्जैक्टली याद करने की जरूरत नहीं है, बट ईस्टर राइजिंग इन आयरलैंड से लोग इंस्पायर्ड थे. और जो नाम है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. प्रीतिलता वादेदार एंड कल्पना दत्त, दे वर इन्वॉल्व इन दिस पर्टिकुलर रेड. प्रीतिलता वादेदार फॉट विद सूर्य सेन एंड शी वॉज किल्ड. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है. कल्पना दत्त वॉज ट्राइड अलॉन्ग विद सूर्य सेन. बट ये जो दो ऊपर के नाम है, लोकनाथ बॉल एंड गणेश घोष, ये भी एक्चुअली इन्वॉल्व थे. ये बहुत ज्यादा रिनाउंड नेम नहीं है, बट यू नीड टू रिमेम्बर देम, क्योंकि चित्तगोंग आर्मी रेड इज सो इंपॉर्टेंट. तो लोकनाथ बॉल, गणेश घोष, अंबिका चक्रवर्ती, द रीजन इज द बंगाल रीजन. सो अंबिका चक्रवर्ती, हरिगोपाल बाल, आनंद सिंह, आनंद प्रकाश गुप्ता, बहुत से नाम है स्पेक्ट्रम में सारे लिखे गए हैं. बट प्रीतिलता वादेदार एंड कल्पना दत्त आर वेरी इंपॉर्टेंट. यूपीएससी विल नॉट गिव यू वेरी लेसर नोन नेम्स. यूपीएससी माइट आस्क यू कि अच्छा, वॉज भगत सिंह इन्वॉल्व इन दिस? नो, भगत सिंह वॉज नॉट इन्वॉल्व. चंद्रशेखर आजाद वॉज नॉट इन्वॉल्व. राजगुरु, सुखदेव, देवर, नन ऑफ देम वर इन्वॉल्व. दिस वॉज अ सेपरेट एरिया इट सेल्फ. दिस वॉज इन बंगाल. ठीक है, तो यहाँ पे ऑल फोर आर करेक्ट. प्रीतिलता वादेदार एंड कल्पना दत्त आर टू वेरी इंपॉर्टेंट नेम्स. ठीक है, अगेन विमेन इन द रेवोल्यूशन. ठीक है, चलो.
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, इज अ पेट्रियोटिक पोयम रिटन बाय विच ऑफ द फॉलोइंग रेवोल्यूशनरीज? भगत सिंह, बिस्मिल अजीमाबादी, बटुकेश्वर दत्त और राजगुरु? वी सिंग दिस सॉन्ग विद सो मच पैशन बट वी डोंट नो हु रोट दिस. दिस वॉज बिस्मिल अजीमाबादी. ठीक है, बिस्मिल अजीमाबादी, ही वॉज बॉर्न इन 1901 एंड ही वॉज बॉर्न इन पटना एंड ही रोट दिस सॉन्ग इन 1922. ठीक है, प्लीज रिमेंबर दैट जलियांवाला बाग हैज ऑलरेडी हैपेंड इन 1922. इट हैपेंड इन 1922, इट इज स्टिल इन कॉमन कॉन्शियसनेस. ठीक है, तो वो एक जो पैशन निकल कर आया था गाने में, उसका बहुत से रीजन थे. जलियांवाला बाग वॉज वन ऑफ देम, राइट? इट शुक द एंटायर नेशन. सो बिस्मिल अजीमाबादी. चलो नेक्स्ट पे चलते हैं. कंसिडर द फॉलोइंग लीडर्स: सचिन सान्याल, रस बिहारी बोस, सुखदेव एंड शिव वर्मा. हाउ मेनी ऑफ द अबव मेंशन लीडर्स वर एसोसिएटेड विद हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन? तो बेसिकली यहाँ पे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन वॉज क्रिएटेड लेटर. पहले था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन. ठीक है, देन विद द इन्फ्लुएंस ऑफ भगत सिंह जी एंड हिज कॉमरेड्स, द वर्ड सोशलिस्ट वॉज एडेड टू इट, जस्ट लाइक द वर्ड सोशलिस्ट वॉज एडेड टू आर इंडियन प्रियम्बल, राइट? सचिन सान्याल वॉज एसोसिएटेड विद एच एस आर ए, ही वॉज द फाउंडिंग मेंबर ऑफ एच आर ए. ठीक है, राज बिहारी बोस जी वॉज नॉट एसोसिएटेड, सुखदेव जी वॉज एसोसिएटेड एंड शिव वर्मा जी वॉज एसोसिएटेड. तो एच एस आर ए एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है. यहाँ पे आंसर हो गया ओनली थ्री. एंड दे ऑर्गेनाइज अ लॉट ऑफ एक्टिविटीज. फॉर एग्जाम्पल, सॉन्डर्स मर्डर, जिसे लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस भी बोला जाता है, बिकॉज ऑफ विच भगत सिंह एंड हिज कॉमरेड्स वर हैंग. ठीक है, देन बॉम्बिंग द सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, है ना? तो ये सारे जो इवेंट्स हैं, दे आर हैपनिंग अंडर द एच एस आर ए ओनली. तो दैट्स वाई अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ आर इंडियन हिस्ट्री, एंड इसके बारे में सब क्लियरली पता होना चाहिए. स्पेक्ट्रम से सब पढ़ना है. नेक्स्ट, कंसिडर द फॉलोइंग कॉन्स्पिरेसी केसेस. मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस एम्ड टू असैसिनेट द वाइसरॉय ऑफ इंडिया हार्डिंज. कानपुर बोल्शेविक केस, कानपुर बोल्शेविक कॉन्स्पिरेसी केस एम वॉज टू डिप्राइव द किंग एम्परर ऑफ हिज सॉवरेनिटी ऑफ ब्रिटिश इंडिया बाय कंप्लीट सेपरेशन ऑफ इंडिया फ्रॉम इंपीरियलिस्टिक ब्रिटेन बाय अ वायलेंट रेवोल्यूशन. एंड मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस एम्स टू किल द चीफ प्रेसिडेंसी मैजिस्ट्रेट डी एच किंग्सफोर्ड. हाउ मेनी ऑफ द अबव गिवन स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट? तो अगेन वी हैव कम टू द फर्स्ट फेज ऑफ रेवोल्यूशनरी मूवमेंट. कॉन्स्पिरेसी केसेस फर्स्ट फेज में बहुत सारे थे, और कॉन्स्पिरेसी इसीलिए बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल वर फाइटिंग अलोन. ठीक है, तो यहाँ पे लॉर्ड हार्डिंज, एंड हार्डिंज वॉज द पर्सन जिसके अंडर दिल्ली दरबार हुआ था एंड द पार्टीशन ऑफ बंगाल वॉज रिवोक्ड ऑल्सो. दिस वॉज इन 1911, है ना? एंड ऑल्सो इन दिस दरबार ओनली द कैपिटल वॉज शिफ्टेड फ्रॉम कैलकटा टू डेली. बट द अटेम्प्ट टू असैसिनेट हिम वॉज नॉट मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस, इट वॉज एक्चुअली डेली कॉन्स्पिरेसी केस. डेली कॉन्स्पिरेसी केस इन 1912. आप खुद सोचिए, देखो इतना भुखमरी है पूरे देश में, देर इज सो मच ऑफ यू नो डेप्रिवेशन, एंड ये लोग दिल्ली दरबार मना रहे हैं, राइट? सो देर वॉज अ लॉट ऑफ फ्रस्ट्रेशन, एंड हियर द एम वॉज टू असैसिनेट द वाइसरॉय हार्डिंज. डेली लाहौर कॉन्स्पिरेसी भी बोलते हैं. हु वर द लीडर्स ऑफ दिस डेली कॉन्स्पिरेसी और डेली लाहौर कॉन्स्पिरेसी? इट वॉज राज बिहारी बोस जी. राज बिहारी बोस वॉज अ वेरी पॉपुलर नेम एसोसिएटेड ऑल्सो विद द गदर मूवमेंट. ठीक है, देन जब ये प्लान बाहर निकलकर आ गया, उस टाइम के रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स की प्रॉब्लम यही थी, दे वर नॉट वेल प्लान्ड, राइट? सो थ्री पीपल वर पनिश्ड, वर कन्विक्टेड एंड एग्जीक्यूटेड. एक्चुअली दे वर बसंत कुमार विश्वास, एंड दीज आर इंपॉर्टेंट नेम्स, आई टेल यू वाई. बसंत कुमार विश्वास, ये नाम आपको ध्यान में होने चाहिए. अमीर चंद एंड अवध बिहारी. अवध बिहारी, वाई आर दे इंपॉर्टेंट नाउ? सी,
यूपीएससी ने ना पहले एक हिंट अब हमें दे दिया है दैट इट इज गोइंग टू आस्क अस थ्री नेम्स टुगेदर एंड इट्स गोइंग टू आस्क अस व्हाई आर दीज नेम्स फेमस. ठीक है, सो दे आस्क फॉर एग्जाम्पल INA प्रिजनर्स के ट्रायल, उन प्रिजनर्स के नाम उन्होंने पूछे थे कि व्हाई दे आर फेमस. ठीक है, तो ये भी तीन लोग इंपॉर्टेंट हैं. दे वर एग्जीक्यूटेड आफ्टर द दिल्ली कॉन्स्पिरसी केस इन 1912. तो बसंत कुमार बिस्वास, अमीर चंद, अवध बिहारी. याद रखना, बार बार बोलना याद हो जाएगा. तो फर्स्ट इनकरेक्ट है. ठीक है, या मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरसी केस नहीं था, दिस वॉज दिल्ली कॉन्स्पिरसी केस. नाउ कम टू कानपुर बोल्शेविक कॉन्स्पिरसी केस. बोल्शेविक क्या है यहाँ पे? बोल्शेविक इज द रेवोल्यूशनरी ग्रुप ऑफ रशिया ऑफ दैट पॉइंट ऑफ टाइम. ठीक है, जब रशियन रेवोल्यूशन हुई थी 1917 से, तो उसको क्या बोलते थे? बोल्शेविक रेवोल्यूशन बोलते थे. सो इंडियंस वर प्रिटी इंस्पायर्ड, जिससे पहले इंडियंस वर इंस्पायर्ड बाय फ्रेंच रेवोल्यूशन, इंडियंस वर प्रिटी इंस्पायर्ड बाय द रशियन बोल्शेविक्स. रेवोल्यूशन तो बाद में हुआ था, बट रशियन बोल्शेविक से इंस्पायर्ड थे. सो द एम वॉज डेफिनेटली टू डिप्राइव द किंग एम्परर ऑफ हिज सॉवरेनिटी. द एम वॉज अ वायलेंट ओवरथ्रो ऑफ दिस ब्रिटिश रूल. एंड हु वर द लीडर्स? देर इज अ वेरी प्रोमिनेंट नेम हियर दैट यू विल ऑफकोर्स रिमेंबर. बोल्शेविक कॉन्स्पिरसी केस एंड फादर ऑफ इंडियन कॉम्युनिज्म, इट इज एम एन रॉय. ठीक है, एम एन रॉय वॉज ऑल्सो द क्रिएटर ऑफ कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया. सो एम एन रॉय वॉज इन्वॉल्व हियर. देन अदर नेम्स आर शौकत उस्मानी. इंपॉर्टेंट नाम है, जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं को मैं स्पेसिफिकली लिखवाती हूँ. शौकत उस्मानी. देन नलिनी गुप्ता. इवन हियर विमेन आर इंपॉर्टेंट. ठीक है, नलिनी गुप्ता. तो ये कुछ तीन नाम है, इंपॉर्टेंट है. सो इट वॉज नॉट अ पीपल्स मूवमेंट एज इट वॉज नॉट अ मूवमेंट विच वॉज अ स्पेसिफिक, जिसमें बहुत सारा कुछ एक्शन लिया गया, बट दीज पीपल वर वर्किंग टूगेदर टू एक्चुअली ओवर थ्रो द ब्रिटिश. सो सेकेंड इज एब्सोल्युटली करेक्ट. देन मेरठ कॉन्स्पिरसी केस एम टू किल द चीफ प्रेसिडेंसी किंग्सफोर्ड. नो, दिस इज किंग्सफोर्ड कॉन्स्पिरसी केस स्लैश मनिक तोला कॉन्स्पिरसी केस स्लैश अलीपुर कॉन्स्पिरसी केस. रिमेंबर, तो ये इंपॉर्टेंट है. एंड यहाँ पे हमें याद रखना है कि प्रफुल्ला चकी वॉज देयर एंड खुदीराम बोस वॉज देयर. रिमेम्बर, और इसको मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरसी केस भी बोल दिया जाता था. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया. मेरठ कॉन्स्पिरसी केस नहीं था ये. ओनली वन इज करेक्ट, यानी कि सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट. सो ए, ओनली वन इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, सम इंडियन नेशनलिस्ट क्रिटिसाइज द सेफ्टी वैल्व थ्योरी बिकॉज दे बिलीव दैट इट फैसिलिटेटेड ग्रेटर इंडियन पार्टिसिपेशन इन गवर्नमेंट, इट प्रमोटेड यूनिटी अमंग डिफरेंट इंडियन कम्युनिटीज, इट डाइवर्टेड अटेंशन फ्रॉम द अल्टीमेट गोल ऑफ इंडिपेंडेंस एंड इट लैक्ड एनी कॉन्क्रीट बेनिफिट्स फॉर इंडियन मासेस. सो सेफ्टी वैल्व थ्योरी आपको पता ही है, लाला लाजपत राय जी ने दी थी. दैट इंडियन नेशनल कांग्रेस इज एक्चुअली नॉट अ रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन बट एन ऑर्गेनाइजेशन मेड बाय द ब्रिटिश विद द हेल्प ऑफ द ब्रिटिश टू एक्चुअली डाइवर्ट एनर्जीज फ्रॉम इंडियन रेवोल्यूशन. राइट, बट सेफ्टी वैल्व थ्योरी को क्रिटिसाइज किया जाता था कि पीपल सेड दैट इट डिड नॉट मैटर कि इंडियन नेशनल कांग्रेस कैसे बना, किसने बनाया. द थिंग वॉज दैट नाउ इट हैज द टॉप मोस्ट लीडर्स ऑफ द इंटायर कंट्री एंड नाउ इफ यू आर क्रिटिसाइजिंग इंडियन नेशनल कांग्रेस अलॉट, यू आर एक्चुअली डाइवर्टिंग द अटेंशन फ्रॉम अल्टीमेट गोल ऑफ इंडिपेंडेंस. ठीक है, तो वो नहीं करना है. तो सी हियर इज द करेक्ट आंसर. एंड यस, दैट इज वेयर वी एंड दिस पर्टिकुलर क्लास. अब आपने क्या करना है, यू हैव टू परफॉर्म योर टू फोल्ड होमवर्क. दो चैप्टर्स हैं, दो टॉपिक्स हैं, रेवोल्यूशनरी फेज वन, रेवोल्यूशनरी मूवमेंट फेज टू. दोनों को कंप्लीट करना है अपने एंड पे. वट एवर नेम्स, वट एवर डेट्स, वट एवर एस्पेक्ट्स डू यू थिंक आर इम्पॉर्टेंट, यू प्लीज कंप्लीट देम एंड कंप्लीट देम इन सच अ वे दैट यू डोंट हैव टू ओपन स्पेक्ट्रम अगेन. और इवन इफ यू आर ओपनिंग स्पेक्ट्रम अगेन, इट इज जस्ट टू रिवाइज द हाईलाइटेड पॉइंट्स. ठीक है जी. सो यस, दैट इज हाउ वी आर प्लानिंग टू कवर द इंटायर सिलेबस थ्रू 3,000+ एमसीक्यूज. यू विल बी वेरी हैप्पी टू नो दैट वी हैव ऑलरेडी कवर्ड अप्रोक्सीमेटली 260 एमसीक्यूज. ठीक है, 259 एमसीक्यूज हम कर चुके हैं इन मॉडर्न हिस्ट्री. 400+ वी हैव डन इन इंडियन पॉलिटी, इंडियन इकोनॉमी में 400+ वी हैव डन. सो यू हैव टू अटेम्प्ट जस्ट 100 क्वेश्चंस
इन योर पेपर एंड वी आर मेकिंग यू अटेम्प्ट 3000 एमसीक्यूज। बट बात वही है कि यू शुड मेक योर ब्रेन वर्क। सो इफ यू वॉन्ट टू अटेम्प्ट ऑल दीज रिमेनिंग टॉपिक्स एंड दीज टॉपिक्स ऑल्सो बिफोर हैंड एंड देन कम टू द वीडियोज वेर एवर नेसेसरी, यू कैन सब्सक्राइब टू दिस कोर्स, यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर, विजिट दिस वेबसाइट। वी हैव केप्ट दिस कोर्स एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली अफोर्डेबल सो दैट यू कैन प्रैक्टिस टू योर हार्ट्स कंटेंट। ठीक है, सो येस आई सी यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास एंड डू नॉट फॉरगेट टू कंप्लीट योर होमवर्क। ओके, बाय बाय।